तो कुछ खराब कहते हैं, लोग हमें बिगड़ा हुआ नवाब कहते हैं। हम तो बदनाम हुए कुछ इस कदर की, पानी भी पिए तो शराब कहते हैं। जब धोखा दिया था तुमने मुझे तब दिल से मैं नाराज था। वाह। जब धोखा दिया था तुमने मुझे, जब दिल से मैं नाराज था, सोचा तुम्हें दिल से निकाल दूं, पर कमबख्त दिल भी तुम्हारे पास था। बहुत वाह वाह। देख सब्सक्राइब करो गाइस, देख रहे हो कारीगर बनना है अपनी गाड़ी में। 4 बियर पीनी है। गाइस अस्सलाम वालेकुम। तो आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे दोस्तों। आज की वीडियो हमारी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज हमारी बाइक का आ चुका है नंबर सर्विस का, और हम जा रहे हैं पहले सर्विस कराएंगे, फिर उसके बाद इधर उधर घुमाएंगे और रिएक्शन भी लेंगे, मतलब फुल इंजॉय करेंगे। तो चलते हैं, बने रहिएगा वीडियो में फुल पावर में। चलते हैं भाई आगे, वीडियो में बने रहिएगा। तो हमारे दोस्त ने कर ली है बाइक स्टार्ट, और चलते हैं अब टीवीएस शोरूम की तरफ। तो वीडियो में बने रहिएगा आप भी बहुत प्यार से। तो गाइस आज भाई हमारा चेतन सोया नहीं पूरी रात, पता नहीं क्यों भैया, पता नहीं कैसे इंस्टा स्वाइप कर रहा था पूरे दिन, पूरी रात। शहरी में उठा दिया इसकी अम्मी ने, शहरी के बाद भी नहीं सोया, पता नहीं क्या करके रहेगा ये। तो तू चेतन क्यों नहीं सोया भैया? भैया मैं सोया ना, नींद नहीं हुई। बताओ इतनी टेंशन, ये इसलिए नहीं सोया दोपहर, ये कल सो गया पूरे दिन। तो भैया मैंने ना सोया, इतने कुर्ता में कैसा बनेगा पता ना, टेंशन थी पूरी रात। वैसे आगे कहाँ से इतने कुर्ता पजामे। तो गाइस अपना सपोर्ट दिखाओ, इसके कुर्ता पजामा बनाओ एक जोड़ी प्यारे प्यारे से। 10,000 रुपये में बनेंगे इसके कुर्ता पजामा, बस 10,000 में तो हमारे कपड़े ना बनते। 10,000 भी चाहिए साथ में। वो बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी डिमांड है गाइस इसकी। कुर्ता भी सिल जाएगा सब। गाइस सब 1 रुपये से पे कर दो, एक पैसा ही पैसा होगा। मस्त। ये तो है अपना SSB यहाँ पे। ओ भाई यहाँ पुलिस वाले भी खड़े हैं बहुत दीवाने तरीके से एकदम। चलो भैया यहाँ तो ठीक ना है, पुलिस वाले भी हैं यहाँ, तो कभी लट बजाते हैं। अब अपने ऊपर ही ये रहा टीवीएस शोरूम अपना आ चुका है, और इसके अंदर जाके अपने लाइन नंबर लगा के पर्ची बनवाएंगे आराम से, और फिर सर्विस। तो गाइस भाई हमारी बाइक की एंट्री हो चुकी है सर्विस के लिए। अब बाइक बाहर से आएगी और फिर अपने अड्डे पे चला जाएगी, दिखाएंगे आपको। तो गाइस अभी भाई की गाड़ी गई है वॉशिंग पे, तो जब तक हमारी गाड़ी वॉशिंग होती है नीचे आती है, तब तक हम ऊपर जाते हैं, ऊपर का शोरूम दिखाते हैं, और कुछ हमें नंबर प्लेट के बारे में भी डिस्कस करना है, ठीक है। तो चलते हैं, वीडियो में बने रहिएगा बिंदास तरीके से एकदम। तो गाइस आ चुके हैं अंदर, और हमें फिलहाल डिस्कस करना है भैया से। भैया आए नहीं, सुमित भैया आए नहीं आए। हाँ क्या हाल है भैया? तो गाइस फाइनली हमें नंबर प्लेट दे दिया भैया ने, और 1 हफ्ते घुमाने के बाद, ठीक है। बहुत घुमाया इन्होंने, बहुत। नंबर प्लेट RC मिल चुकी है। अब भाई तुम्हारा दबा के दिखाएगा तुम्हें दिल्ली नोएडा, अब जाएगा रहेगा उसी से ही। तो भाई हमारा चेतन नंबर प्लेट की अनबॉक्सिंग कर रहा है, और आज तक तो हमने किसी सेट की अपनी अनबॉक्सिंग दिखाई नहीं, पर हम नंबर प्लेट की अनबॉक्सिंग दिखाएंगे तुम्हें। चल भाई चेतन अनबॉक्सिंग कर। ये अनबॉक्सिंग हो चुकी है गाइस हमारी नंबर प्लेट। सुमित भैया हमें फ्रेम चाहिए फ्री में। तो गाइस हम इनसे फ्रेम मांग रहे हैं। भैया फ्री में तो कुछ भी ना आजकल। सुमित भैया हर चीज के पैसे लगते हैं, हमारी बात सुन लो। हाँ I'm not interested यार, मुझे सुनना ही नहीं है। अपाचे 160 सीसी BS6 मॉडल ट्यूबलेस है, और रेस मोड करके आई है, अभी लॉन्च हुई है ये। तो रेस मोड हो गई है इसमें, पहले के मुताबिक इसमें मोड दे दिए गए, रैन मोड, स्ट्रीट मोड और स्पोर्ट मोड, ये 3 मोड दे दिए गए। 160 सीसी ट्यूबलेस टायर है दोनों। गाड़ी की कीमत सिंगल डिस्क में बैठेगी आपकी 1,47,000 रुपये की कैश में ऑन रोड, और डबल डिस्क में बैठेगी 1,55,000 रुपये की कैश में। 5 साल का इसका इंश्योरेंस है, 1+4 वाला, विद हेलमेट ऑन रोड हापुड़ नंबर पे कंप्लीट।
बहुत बढ़िया। यूपी 37 नंबर या कुछ भी नंबर ले लो। चलो 4V के बारे में बताओ। इसमें 2 वाल है, इसमें 4 वाल है। बिल्कुल। अच्छा ठीक है, समझ गया। इसमें आपका स्मार्ट कनेक्ट भी आ रहा है, इसमें आपके फोन से Bluetooth से कनेक्ट connect अगर हो किसी कॉल आ रही है, कोई मैसेज आ रहा है। अच्छा, वो स्क्रीन डिस्प्ले पर शो कराएगा, डिस्प्ले पर शो कराएगा। बहुत बढ़िया। अच्छा, इसके बारे में ये है आपकी 1,60,000 की नहीं, तो ये आपकी 1,60,000 के करीब है। अच्छा कैश में होना। चलो, कैश ऑन रोड। अगर कोई फाइनेंस कराता है ना, फाइनेंस भाई साहब हम कर देंगे फाइनेंस, सुमित भैया आएंगे वो कर देंगे फाइनेंस। बहुत बढ़िया। चलिए एक वो लगा है, वो करता है बीमा, उसका हाँ, वो उन्होंने मेरा कराया, उन्होंने मेरा कराया। वो भैया बीमा कराते हैं भाई। एक बार हम आपको पूरे शोरूम का रिव्यू कराते हैं। और आपको अगर फाइनेंस करानी है तो आप सुमित भैया के पास सीधा फाइनेंस करा। सुमित भैया फाइनेंस कर दोगे गाड़ी साहब? बिल्कुल कर देंगे भैया, हम भी कर देंगे फाइनेंस। तो अगर आपको कांटेक्ट करना है तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, ठीक है। तो गाइस अभी तक हमने आपको दिखाया ऊपर का बाइक का रिव्यू। अब हम नीचे जाते हैं, अपनी गाड़ी की सर्विस कराते हैं। नंबर प्लेट ले लिया और फ्रेम भी हमने इनसे फ्री में ले लिए, फ्री में। क्या क्या कहना क्या चाह रहे हैं भाई आप? आपके 8 से वीडियो में बने रहेगा। चलते हैं नीचे, मिलते हैं। तो गाइस धूप तो इतनी कर्री हो रही है। अब ऊपर से आके नीचे जाएंगे, फिर अपनी गाड़ी की सर्विस कराने के बाद फिर चलते हैं एकदम फुल पावर में होके। आ चुके हैं नीचे। ऊपर का तो मामला सेट हो गया हमारा, ऊपर का। अब नीचे का होना है, पता नहीं गाड़ी भैया कहाँ हुई। गाड़ी आई नहीं आई हमें हमारी, गाड़ी आई नहीं आई हमारी अभी। तुम्हारे भाई की गाड़ी आ चुकी है, ये रही है, जा रही है अपने अड्डे पे। मस्त है उस्ताद। ये आगे भाई अपने उस पोजीशन पे अब बनेगी। अब भाई अपनी गाड़ी का टाइम सेट कर रहे हैं भाई। चेतन ऊपर ही बैठा भैया चढ़ के, क्या बात। भाई जब टाइम के पैसे लगेंगे। इधर हो रही है अपने, इधर हो रही है एंट्रो। हाँ 50 रुपये। तो मैंने सुना भाई ये ब्लूटूथ कनेक्टेड है, तो ब्लूटूथ से कनेक्ट हो गए तो अपना आप टाइम सेट हो जाएगा, है ना? ये तो फर्जी बता रहा है। शुरू में बाइक खरीदता था ना सर, ये वो पता नहीं। अच्छा, बात तो सही है। जब तू लाया अपनी बाइक खरीदा, तुम्हें कैसा बताया? कौन सा? वो TVS लाया था वो। होंडा शाइन? हाँ नहीं, TVS वो अपाची की। वो तो ब्याह में मिली। अच्छा, ब्याह में मिली थी वो। उसमें ना बताया कुछ भी। ओहो, क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। ब्याह का माल है भाई साहब। तो भाई देख रहे हो, कारीगर बनना है अपनी गाड़ी में। आप भी ठीक करके देता हूँ। बेफजूल की हवा लग रही है यहाँ, बेफजूल की हवा लग रही है, बेफजूल की। ये देखो बहुत अच्छा। तो चेतन है भैया, हमारे भैया पुलिस मार रखी है हमारी गाड़ी में। उल्टा काम कर रहे हैं। बस सुना दी रहा भैया ने। भैया 4 बियर पीनी है। दारू नहीं रे बाबा, दवाई है। 4 बियर ओ सही खड़े रहोगे नहीं? क्यों नहीं? 4 बियर पियो। तो गाइज फाइनली भाई हमारी सर्विस हो चुकी है, और ये बोल रहे हैं, भैया बोल रहे हैं कि पहली सर्विस में इतना ही होता है। तो पहली सर्विस में इतना ही है, बोले दूसरी सर्विस में आओगे तो इसका टायर खोल देंगे, तीसरी सर्विस में आओगे इसका अगड़म बगड़म सब खोल देंगे सब। तो भाई अभी मेरे को समझ में आया इसका एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है।
तैयार रहेंगे इसके करो। रेडी हो चुकी है सर्विस। एकदम रेडी भाई, फुल पावर में। आकिब भाई कब आए तुम? भैया किसान तू कब आया? हम तेरे घर पाए सुबह, तुम मिले ना हमें। हाँ भाई, सोता ही रहकर नुकसान हो गया 150 रुपये का। 150 का नुकसान है अब्दुल्ला का, दिल पे चोट, अब्दुल्ला रो रहा। नहीं कर सकता, नहीं और खर्चा नहीं कर सकता, और खर्चा नहीं। सुनो आया कि भाई आने में कोई दिक्कत परेशानी? पैदल आए? मयूरी न मिली? हाँ वो रही एंट्रो बाहर खड़ी हुई। तुम्हारे बाल बता रहे हैं, तुम दोनों के बाल बता रहे हैं, तुम दोनों के बाल बता रहे हैं। एंट्रोक्स आए हो तुम? बार बार झूठ बोलो। रमजान से हो? रमजान से हो? अब रोजे से? क्या मतलब? ये भाई अब्दुल्ला जा रहे हैं टेस्ट राइड पे। अरे तुम भगा था, देख मेरा यार, देख क्या भगा रहा था। अभी सही है, चल लेगा भर गया। बैग लेगा टेस्ट राइड से, चलिए पता लगती गाड़ी में कुछ कमी नहीं है। ठीक तो कुछ खराब कहते हैं लोग, हमें बिगड़ा हुआ नवाब कहते हैं। हम तो बदनाम हुए कुछ इस कदर की, पानी भी पिए तो शराब कहते हैं। बहुत क्या नाम भाई आपका? भाई प्रशांत चौधरी। प्रशांत चौधरी, बहुत बड़े। एक आध बार आप भी कहो कुछ भाई। भाई कह दो कुछ। सिर मारे हैं सारे भैया, सिर मारे हैं। मंजीत आप बताओ भाई। भाई फिलहाल कहने के लिए कुछ नहीं है। भैया भी सिर मारने वाला था। फिलहाल ही नहीं है, ये है ही नहीं ना फिलहाल तो कल वाले को प्रशांत चौधरी का दिन है। अच्छा प्रशांत चौधरी का दिन है, आज सैटरडे है तो सैटरडे में बस प्रशांत चौधरी का। भाई यहाँ तो भाई कहाँ से हो तुम? कहाँ से सारे? भाई गुलावटी से। भाई गुलावटी में कहाँ से? गुलावटी मेन गुलावटी इंगे। शराब और मोहब्बत में एक छोटा सा फर्क है, शराब रुला देती है और मोहब्बत सुला देती है। शराब सुला देती है, मोहब्बत रुला देती है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अरे गुलावटी में तुम्हारी ननिया। जब धोखा दिया था तुमने मुझे, तब दिल से मैं नाराज था। वाह। जब धोखा दिया था तुमने मुझे, जब दिल से मैं नाराज था। सोचा तुम्हें दिल से निकाल दूं, पर कमबख्त दिल भी तुम्हारे पास था। बहुत देख भाई, मैं उधर भी। साथ निभाना सीखना है तो ताले और चाबी से सीखो। ताला टूट जाएगा पर कभी अपनी चाबी नहीं बदल। ये क्या है? बहुत बढ़िया। वाह वाह भाई, ये लिख निकालो। अबे लेकिन तीन गिन दो भाई, एक बार। 1 2 3 सब्सक्राइब करो भाई। हमारे भाई गुलावटी से आए। तो गाइस लोहिया पार्क में आगे भाई बहुत दीवाने तरीके से मजे, और बने रहेगा वीडियो में शाम तक हमारे साथ एक सच्ची घटना के साथ। भाई आगे मिलते हैं, बने रहेगा वीडियो में फुल बिंदास हो गए।